अस्सलाम अल्लाम दोस्तों बुज़ुर्गों बहनों और भाइयों आज आपके साथ हम चारसदा के फेमस बल्कि पुख्तन का फेमस मोटे चावल यानी बड़े चावल गोश की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं चरसदाल चावल पूरे देख की रेसिपी आज आपके साथ शेयर करने जा रहे इसी तरीके से इन ये लेसदार चावल आपको इसका तरीका समझाने जा रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से इन शी आपको मुकम्मल समझ आ जाएगी तो बनाइए सबको खिलाइए इन शह इतना लजीज़ ये चावल होते और कम कीमत वाले होते तो चलिए शुरू करते हैं बिसम यहाँ पे हमने टोटल इसके लिए पंद्रह किलो हमने ये गोश्त लिया है गोश्त बग़ैर हड्डियों का है पंद्रह किलो एक किलो चावल के लिए एक किलो गोश्त डालते हैं जो हड्डियों के बग़ैर है गोश की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं तो गोश को सबसे पहले हमने अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है धो लेना है और इस तरीके से बड़ी बड़ी बोटियाँ हमने लेनी है तकरीबन दस या बारह इंच ये आपको नज़र आ रहा है ताकि इससे जो बड़े बड़े दागे धागे ये चावल बनेंगे इन शाह तो सबसे पहले हमने गोश को बॉयल कर लेना है तो पंद्रह किलो गोश में हमने तीस किलो पानी डाला है और तकरीबन इसमें फ़िलहाल हमने नमक डाला है पंद्रह टेबल स्पून हमने नमक डाला है और इसके साथ ही तकरीबन बीस पच्चीस अदद हम डालेंगे हरी मिर्चें और ये टोटल आधा किलो ये लहसुन था हमने कूट दिया और ये इसमें डाला है और साथ ही इसमें हम डालेंगे टोटल पाँच किलो हमने यहाँ पे टमाटर डाले तो पाँच किलो टमाटर बीस पच्चीस हरी मिर्चें पंद्रह टेबल स्पून नमक पंद्रह किलो गोश, गोश और तीस किलो हमने इसमें पानी डाला है और जनाब टोटल आधा किलो हमने इसमें लहसन डाला है तो गोश को हमने चढ़ा लिया था तीन घंटे के लिए हमने इसे बॉयल करने के लिए रखा था तीन घंटे बाद ये हमने यखनी अलहदा कर ली और गोश हमने अलहदा कर लिया ये आपको नज़र आ रहा है गोश को मुकम्मल अच्छे तरीके से हमने गला लेना है मुकम्मल तरीके से दूसरी जानब हमने देग में वह जो यखनी थी वो डाली थी तीन किलो ये मोंग थे साबुत मोंग ये डाला है और इसके अलावा थी पैंतीस किलो हमने पानी डाला है कुछ यखनी और पानी टोटल मिला के तो साठ किलो इसका टोटल वज़न बनता है यखनी और पानी दोनों मिला के साठ किलो हमने इसमें ये पानी यखनी टोटल मिला लिया तीन किलो हमने उसमें साबुत मूँग डाले यहाँ पे दोस्तों आपको नज़र आ रहा है ये गोश इस तरीके से हमने बिल्कुल तार तार कर लेना है बिल्कुल एक दूसरे से ये आपको नज़र आ रहा है हमने जुदा कर लिए या चम्मच की मदद से या हाथों की मदद से तो टोटल गोश हमारा पिस चुका है ये इस तरीके से दागे दागे हो गए तो गोश यहाँ पे हमारा तैयार हो गया इसे रखेंगे साइड पर अब इस यखनी में हमने टोटल ये जनाब हमने डेढ़ सौ ग्राम एक सौ पचास ग्राम चिली फ्लेक्स यानी दरदला मिर्चे हमने ये लिए एक सौ पचास ग्राम कुछ हमने अभी डाली है कुछ बाद में थोड़ी इसमें शामिल करेंगे और ये हल्दी जो है ये भी टोटल 150 ग्राम हम इसमें डालेंगे कुछ बाद में कुछ अभी 150 ग्राम हल्दी और 150 ग्राम चिली फ्लेक्स और ये धनिया पाउडर है ये भी हमने टोटल 150 ग्राम लिया है ये सारा का सारा हमने अभी इसमें शामिल कर लिया है और ये जनाब नमक है नमक हम इसमें मज़ीद तकरीबन ये आधा पाव हमने कोई इसमें नमक डाला है पंद्रह या बीस टेबल स्पून कुछ हमने यखनी में डाला था यहाँ पे ये पंद्रह किलो चावल है मोटे चावल है इसको हमने सिर्फ़ एक दफ़ा वाश कर लेना है भिगोना हमने इसको बिल्कुल नहीं है और वाश कर लेने के बाद हमने इसको शामिल कर लेना है यहाँ पे देग में तो इसको पहले एक जगह में एक किसी टोकरी में से इकट्ठा कर लेंगे तो यहाँ पे दोस्तों ये गरम मसाला है ये भी टोटल 150 ग्राम ही हमने इसमें डाल लेना है गरम मसाला तो 150 ग्राम हमने गरम मसाला भी डाल दिया है और अब जो चावल थे जिसको हमने धोया था हमने इसे भिगो के बिल्कुल नहीं रखना याद रखिए मोटे चावल को कभी भी भिगोते नहीं है बस धोने के साथ ही वो फ़ौर डाल दें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पानी जजब कर लेता है इसलिए एक किलो चावल के लिए हमने चार किलो इसमें पानी डाला है यानी पंद्रह किलो चावल के लिए टोटल साठ किलो हमने पानी डाला है अच्छा यहाँ पे दोस्तों ये एक किलो फ़िलहाल हम इसमें घी डालेंगे टोटल पाँच किलो घी का हम इस्तेमाल करेंगे एक किलो घी हम अभी डालेंगे और चार किलो घी हम बाद में इसके ऊपर डालेंगे खूब गर्म करके हमने इसको ऊपर बाद में डाल लेना होता है तो ये थोड़ा सा इसको करेंगे मिक्स और जो गोश को हमने बिल्कुल छोटे छोटे बारीक बारीक जो इसके धागे बनाए थे वो अब स्टेज पे हम ये सारा गोश्त इसमें शामिल कर लेंगे तो माशाल्लाह से गोश्त भी हमारा इसमें शामिल कर दिया गया है अब इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे हिलाएंगे चमच को तो ये आपको दोस्तों नज़र आ रहा है कि गोश के बिल्कुल एकदम धागे से बन गए तो बिल्कुल ऐसे ही हमें गोश्त चाहिए इन आप जब इसे पकाएंगे और काेंगे बिल्कुल आ, हलीम से बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होते बगैर रोटी के बग़ैर नान के ये काया जाता है इसको चम्मच के साथ इसको काते तो इनशाला आप भी मज़े लीजिए चारसदा के मशहूर मोटे चावलों के लिए यहाँ पे 200 सौ बेहतरीन ज़बरदस्त और चटकाेदार टेस्ट के लिए एक किलो हमने यहाँ पे अचार डाला है अचार की क्वांटिटी अगर आप सिर्फ कर सकते तो ज़रूरत नहीं है या इसको दुगना भी कर सकते इतनी तादाद में एक किलो मतलब पंद्रह किलो में आप दो किलो भी डाल सकते और एक दफ़ा फिर से इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस अचार को भी इसमें और दोस्तों यहाँ पे इसको तकरीबन इसके बाद टोटल एक घंटा मज़ीद लगेगा तो ये आपको नज़र आ रहा है कि ये थोड़े बॉयल पे आने लगे तो इस स्टेज पे दोस्तों जब आधा घंटा इसका गुज़र गया तो चूल्हे को यहाँ पे हमने थोड़ा सा हिस्सा कर लेना है इस स्टेज पे जो बुलबुले उठने लगे ये आपको नज़र आ रहा है कि चावल ऊपर सतह पे आने लगे तो यहाँ पे हमने मज़ीद जो हल्दी थी वो हमने शामिल कर लिए इसका टेस्ट भी अच्छा होगा और इसका कलर भी इंशाल्लाह ताला ज़बरदस्त आएगा टोटल 150 ग्राम इसमें हमने हल्दी शामिल कर लिए तो इस हल्दी को भी इसमें मिक्स करेंगे तो चावल हमारे तैयार होने पे आ रहे तकरीबन टोटल 30 मिनट इसे लगेंगे इसमें अब इसके बाद खूब अच्छी तरीके से चम्मच भी हम चलाएँगे और चूल्हे को हमने ऐसा कर लेना है तो 30 मिनट बाद इसे हम यहाँ इसे उतारेंगे तो दोस्तों 30 मिनट मजीद हो गए टोटल तो तकरीबन इसको डेढ़ घंटा या दो घंटे लगते पूरे देख को पकाने में तो इसको हमने नीचे कोयले के ऊपर रख लिए या चूल्हा अगर हो एक किलो अगर आप पकाते तो हल्की आंच के ऊपर रख लीजिए यहाँ पे दोस्तों जो बकाया का चार किलो घी था उसमें हमने दो किलो प्याज बारीक बारीक काट के इस तरीके से हमने डाल दिए और इस प्याज को इसमें हम घी को भी अच्छे तरीके से पकाएंगे और प्याज को भी फ्राई करेंगे तो प्याज़ और कुछ थोड़ा सा घी हमने इसके ऊपर डाल दिया है दो किलो हमने प्याज लिया था इस प्याज को हमने बिल्कुल ब्राउन नहीं करना सिर्फ़ गोल्डन कर लेना है तो प्याज और कुछ थोड़ा सा घी हमने यहाँ इसमें डाल दिया इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे पाँच मिनट तक हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे और यहाँ पे हम तकरीबन पाँच टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ ही ये जो घी है बकाया गया ये अब इसके ऊपर डालेंगे और इसके साथ गरम मसाला मज़ीद कोई पाँच टेबल स्पून के करीब गरम मसाला इसके ऊपर हम डाल देंगे और जनाब जो घी हमने अच्छे तरीके से गरम किया था बकाया था बकाया का घी वो भी हमने इसके ऊपर डाल दिया ट्रांसफ़र कर दिया तो इन इसका टेस्ट ऐसा ही होगा कि उंगलियाँ आप इसके साथ छाटते रह जाएंगे और इस घी और इस गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर को इसके साथ अब अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे तो इन ताला इतना इसका लाजवाब टेस्ट होगा दोस्तों उम्मीद है आपको इसकी रेसिपी की समझ आ गई होगी तो हमारे चैनल पे डेढ़ किलो की रेसिपी भी पहले से मौजूद है उसका लिंक भी मैं या कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इन आप और डेढ़ किलो की रेसिपी भी देख सकते हैं तो माशाल्लाह हमारे जो चरसद्दा के मशहूर वरूफ मोटे चावल बिल्कुल तैयार है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज भी हमारा जरूर लाइक करें और अपनी अरा से कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर आगा करें और जो भी आपको रेसिपी चाहिए तो हमें जरूर कमेंट करें इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे शुक्रिया अल्लाह हाफिज़